हिना रब्बानी को आप सब जानते होंगे, जब अपने भारत में आई थी तमाम लोग जाके उनसे हाथ मिलाए। एक सज्जन अपने यहाँ के नेता तो हाथ इतने देर तक मिलाए, इतना हिलाए कि उतना हिला दे 2-3 बाल्टी पानी नलके से निकल जाए। हाथ पकड़े छोड़े का नामे नहीं रहता, इतना 10-12 बार तो हिलाए, ऐसे हमने देखा है टीवी पर, इतना हिला रहे थे, छोड़ने का नामे नहीं रहते। अब देखिए खांसी कहां से उनकी पैदा होती है। पाक का नगीना ही ना हिंद में हरेक और देखते ही लोग मोह जाल फांसने लगे, और रब ने रब्बानी को बनाई काहे सोच कर दिल में दीवाने प्रेम कील धांसने लगे। हाथ जो मिलाई मुस्कुराई तो मरे अनेक, और ख्वाब में जनाब आप क्यों उदासने लगे। और हार शानदार जानदार जूतियों के साथ देखते ही चाल केजरीवाल खांसने लगे।